फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि ये स्प्लिट एसी है जो कि वोल्टास की डेल्टन है। आप ये आवाज़ सुन रहे हैं, बहुत तेज़ी से आवाज़ आ रही है। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि ये किस चीज़ की आवाज़ है और कहाँ से आ रही है? मैंने बहुत सर्च किया है। कृपया आप इस कमेंट्स बॉक्स में लिखकर बताएं कि ये किस चीज़ की प्रॉब्लम है, किस चीज़ में आवाज़ आ रही है। कुछ समझ नहीं आ रहा है, आप प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके बताएं। थैंक यू, धन्यवाद।